फतेहाबाद में भारी बारिश की तबाही देखिए कैसे जलमग्न होते हुए खुलता नहीं नज़र आ रहा है। बादल गड़गड़ाते हुए बहुत तेज़ बारिश का प्रकोप हो रहा है। फतेहाबाद में कल रात से ही बारिश का प्रकोप चालू है। देखिए जल भराव किस तरह है, सड़कों पर कीचड़ फैल गया है, लोग घरों में बंद हैं, कोई निकलने तक को राजी नहीं है। भारी बरसात का नज़ारा आप देख सकते हैं।